Hello students, welcome back to a new video. In today's video, we'll go back to the chapter set theory again. Okay, in this video, we'll cover three topics basically. First of all, we will know what is enumerable set, the definition of enumerable set. After that, we will know about countable set. And lastly, we will know about cardinality of a set. Okay, so these are the three topics we'll cover today. So here the number two topic is very important. Okay, because some questions comes in the examination of CSI NET from that topic, countable set. Okay, so one by one we will discuss these three topics today, and I hope there will be no issue to understand these topics. I think if you watch this video till the end, then you will understand that these three topics, there will be no issue, I think and I hope. So today we will learn these things, these three topics one by one. First of all, we will talk about enumerable set. Okay, so let me write the definition of enumerable set. Okay, then we'll come back again. So this is the definition of enumerable set. Okay, so first of all, we are considering a subset of real numbers. Let S be a subset of real numbers. S ek subset hai real numbers ka. Okay, S is said to be enumerable. S ko kaha jayega enumerable if there exists a bijective mapping. ओके, अगर वहाँ पे एक बायजेक्टिव मैपिंग एग्जिस्ट करे एफ सच दैट फ्रॉम नेचुरल नंबर टू एस, दैट इज इफ एन एंड एस आर इक्विपोटेंट सेट्स. ओके, मतलब एस अगर नेचुरल नंबर के साथ अगर एक बायजेक्टिव मैपिंग फॉर्म करता है तो हम लोग एस को क्या कहेंगे, एनुमरेबल. इफ एस फॉर्म्स अ बायजेक्टिव मैपिंग विथ द सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स, देन वी विल से दैट एस इज एनुमरेबल. ओके, वेरी सिंपल डेफिनेशन, देयर इज नो कॉम्प्लिकेशन. तो ये जो एन एंड एस के बीच में जो बाइजेक्टिव मैपिंग जो है, इसका मतलब होता है कि एन एंड एस क्या है, इक्विपोटेंट सेट्स है. इक्विपोटेंट सेट्स का मतलब क्या होता है, एन एंड एस अगर हमारे पास, अगर हम गिवेन है कि ये दोनों इक्विपोटेंट है, देन क्या है कि एन एंड एस के बीच में क्या होगा, बाइजेक्टिव मैपिंग होगा एक. ओके, बाइजेक्टिव मैपिंग होगा. ओके, आई होप आप सब ने इसको समझ लिया है. बहुत ही सिंपल है, देर इज़ नो कॉम्प्लिकेशन. ओके, बस इसको हम लोग एनुमरेबल कहेंगे, इस अगर नेचुरल नंबर के सेट के साथ अगर बायजेक्टिव मैपिंग फॉर्म करता है तो. ओके, तो ये है बेसिकली एनुमरेबल सेट का डेफिनेशन. अब हम लोग क्या करेंगे कि काउंटेबल सेट का डेफिनेशन देखेंगे. ओके, वी विल नाउ लर्न व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ काउंटेबल सेट. ओके, okay, so I'm writing here the topic countable set. Countable set. Okay, one thing that if you have any query regarding this video after watching this video, then do mention in the comment below. Okay, I will definitely try to answer your query. Okay, and if you want to connect with me, then you can follow me on Instagram and you can message me on Instagram if you have more query. Okay, so now the countable set. Okay, so when a set is said to be countable, ek set ko hum log kab countable kahenge, theek hai? To ek set ko hum log countable tab kahenge, let S be a subset of R. S be a subset of R. Okay, subset of R. S is said to be, S is said to be, said to be countable, countable if S is finite or S is enumerable, enumerable. Okay, first of all, we are considering that S be a subset of real numbers, then S is said to be countable if S is finite or S is enumerable. ओके, हम लोग एक सबसेट ऑफ रियल नंबर्स S को countable कहेंगे अगर S finite है या फिर S enumerable है. ओके, तो अगर हमारे पास कोई भी सेट गिवन है, ठीक है, तो इस सेट के अंदर अगर finite नंबर ऑफ एलिमेंट्स है तो हम लोग इसको डायरेक्टली कह देंगे कि ये countable है. ठीक है, countable है. लेकिन अगर इसके अंदर इनफाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स है तो हम लोग उस केस में
डायरेक्टली नहीं कह सकते कि ये काउंटेबल है या नहीं है। तो उस वाले केस में हम लोग क्या करेंगे, उस सेट को हम लोग चेक करेंगे कि वो नेचुरल नंबर के साथ वो जो सेट है वो एक बाइजेक्टिव मैपिंग फॉर्म करता है कि नहीं। अगर करता है तब हम लोग उसको काउंटेबल कहेंगे, अगर नहीं करता है तो हम लोग उसको अनकाउंटेबल कहेंगे। ओके, अनकाउंटेबल बेसिकली यही है सिंपल सा डेफिनेशन काउंटेबल सेट का, कि हम लोग एक सेट को काउंटेबल कहेंगे अगर उस वो जो सेट है वो फाइनाइट है, मतलब उस सेट के अंदर फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स है, या फिर वो सेट इनुमरेबल है, मतलब उस सेट के साथ नेचुरल नंबर का जो सेट है उसका एक बाइजेक्टिव मैपिंग है। ओके, तो ये है बेसिकली काउंटेबल सेट का डेफिनेशन। तो यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स अगर हम लोग देखें तो चलिए मैं दिखाता हूँ कुछ, ठीक है। तो मान लीजिए हमारे पास एक सेट है 1, 2, 3, 4, 5, तो ये सेट काउंटेबल है या नहीं? देखिए ये सेट काउंटेबल होगा क्योंकि इसके अंदर फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स है। इसके अंदर कितने एलिमेंट्स हैं? 5 एलिमेंट्स। तो ये क्या है, 5 तो फाइनाइट नंबर है, तो एस क्या हो जाएगा हमारा, काउंटेबल सेट हो जाएगा, काउंटेबल सेट। ओके, काउंटेबल सेट। लेकिन अगर हमारे पास एस कुछ और है, मान लीजिए कि हमारे पास एस इक्वल टू नेचुरल नंबर का सेट है, तो नेचुरल नंबर का सेट क्या होता है, इनफाइनाइट होता है, इनफाइनाइट होता है कि नहीं? तो ये सेट इनफाइनाइट है, तो इस वाले केस में हम लोग क्या करेंगे, हम लोग डायरेक्टली नहीं कह सकते कि काउंटेबल है या नहीं। तो हम लोग क्या करेंगे कि जो सेट हम लोगों ने एस यहाँ पे कंसिडर किया है उससे सेट के साथ क्या है कि नेचुरल नंबर का सेट का बाइजेक्टिव मैपिंग है कि नहीं। तो ये तो खुद नेचुरल नंबर का सेट है, तो नेचुरल नंबर का जो सेट है वो खुद के साथ तो बाइजेक्टिव मैपिंग फॉर्म करेगा, है ना? तो अगर हम लोग एस को नेचुरल नंबर का सेट माने तो नेचुरल नंबर का सेट क्या होता है, काउंटेबल होता है, क्योंकि नेचुरल नंबर का सेट खुद के साथ तो बाइजेक्टिव मैपिंग फॉर्म ऑब्वियसली करेगा। ओके, लेकिन अगर हम लोग यहाँ पे कुछ और ले ले, मान लीजिए कि रियल नंबर का सेट ले ले, तो एस इक्वल टू अगर हम लोग आर ले लेंगे तो आर क्या होगा कि नेचुरल नंबर के साथ बाइजेक्टिव मैपिंग फॉर्म नहीं करेगा, बाइजेक्टिव मैपिंग फॉर्म नहीं करेगा। तो रियल नंबर क्या है, काउंटेबल नहीं है, क्योंकि रियल नंबर इनफाइनाइट है एंड रियल नंबर क्या है कि नेचुरल नंबर के सेट के साथ बाइजेक्टिव मैपिंग फॉर्म नहीं करेगा। ओके, तो ये हुआ हमारा काउंटेबल सेट का एग्जाम डेफिनेशन। ओके, एंड कुछ एग्जांपल्स यहाँ पे हम लोगों ने देखा। अभी हम लोग लास्ट टॉपिक हमारा आज का जो कि है कार्डिनलिटी ऑफ अ सेट। ओके, सो चलिए डेफिनेशन लिखते हैं, कार्डिनलिटी ऑफ अ सेट, कार्डिनलिटी। तो इसका डेफिनेशन लिखना उतना ज़रूरी नहीं है, अगर मैं सिर्फ बता दूँ तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा। द नंबर ऑफ एलिमेंट्स ऑफ अ सेट इज सेड टू बी द कार्डिनलिटी ऑफ दैट सेट, ऑफ दैट सेट। मतलब एक सेट के अंदर कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स है उसी को कहा जाएगा उस सेट का कार्डिनलिटी। तो जो हम लोगों ने लिया था ना कि एस इक्वल टू 1, 2, 3, 4, 5, तो एस सेट का कार्डिनलिटी कितना होगा, 5, क्योंकि इसके अंदर 5 नंबर ऑफ एलिमेंट्स है। तो बेसिकली किसी भी सेट के अंदर जितने भी नंबर ऑफ एलिमेंट्स होते हैं उसी को कार्डिनलिटी कहा जाता है उस सेट का। ओके, सो दीज आर द 3 टॉपिक्स वी ऑलरेडी कवर्ड, द 3 टॉपिक्स आई हैव मेंशनड इन द बिगिनिंग ऑफ दिस वीडियो दैट वी विल डिस्कस 3 टॉपिक्स टुडे। फर्स्ट ऑफ ऑल एनुमरेबल सेट, डेफिनेशन ऑफ एनुमरेबल सेट, आफ्टर दैट काउंटेबल सेट, एंड लास्टली कार्डिनलिटी ऑफ अ सेट। सो आई होप दैट आप लोगों ने समझ लिया है। तो अगर कोई भी क्वेरी रहता है, इफ़ यू हैव एनी क्वेरी देन यू कैन मेंशन इन द कमेंट बिलो।